Today, we are gathered here to celebrate the wonders of science and our scientists who are doing their bit to make our lives better with new scientific innovations. National Science Day is here to remind us about the great scientific advancement of our country. The day is celebrated to commemorate the discovery of Raman effect by one of the renowned physicists of India, Sir C.V. Raman, that got him a Nobel Prize. This year, we celebrate and promote the indigenous technologies that have contributed to the development of our nation and made us proud in the international sector. The theme is of indigenous technologies for Viksit Bharat. Viksit Bharat ke liye Swadeshi Technology. We are moving towards the artificial intelligence era. This is a time to get yourself closer to science and experience the magic of science and technology. Let's focus on science and solve the key problems in the world to take India on the global track. Now, let's summon the goddess Saraswati before the ceremony. Every guest is cordially invited to ignite the luminary. I will also request Anantha Bhaskar and Anupriya Parma to perform Saraswati Vandana as a show of their devotion. As per our great tradition, it's our duty to welcome all the respected guests. So for this, I would like to invite the head of department, Dr. Nagesh Dakarkar sir, to give a floral welcome to today's judge for Rangoli and poster competition, Dr. Anand Subhurti. Dr. Anand Subhurti is professor at Homi Baba National Institute, Raja Ramana Center, Advanced Technology, Indore. We request our senior professor, Dr. V.V.S. Murthy sir, to give a floral welcome to today's popular lecture speaker, Dr. Ramchandra Chaudhary. Dr. R.J. Chaudhary is a senior scientist at UGDE, Center of Scientific Research, Indore. We request to Dr. H.S. Rangar sir to give a floral welcome to today's judge for Rangoli poster competition, Dr. We request Dr. Saligram Verma sir to give a floral welcome to
to today's judge of our Rangoli and poster competition, Dr. H.S. Hooda. Yes, Dr. Hooda is an honorary professor in mathematics at Jeter University of Science and Technology, Indore. We request Dr. Nitra Kaurav sir to give a floral welcome to chairperson of the event, Dr. P.K. Sharma sir. Dr. Sharma is a professor and head of department of computer science at Government Poikar Science College, Indore. And with this, I would like to invite Program Coordinator Dr. Nitra Kaurav sir to provide an overview of the program. Hello. Good morning to all of you. Welcome to the National Science Day 2024. The theme of this program is Vigyan or Poudhyogikma Bhartiya. The theme of the program is Indigenous Technologies for Viksit Bharat. Viksit Bharat ke liye Swadeshi Technique. Ye jo program hai, hum 28 February se 4 मार्च तक सेलिब्रेट कर रहे हैं, जिसमें सबसे पहले हमने क्विज कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया था, ये 28 तारीख को ऑनलाइन मोड में किया था, और आज जो प्रोग्राम है इसमें जो पहला जो एड्रेस था वो डॉक्टर संदीप चौधरी सर का था फ्रॉम आईआईटी इंदौर, बट समहाउ ही इज अनेबल टू कम हियर टुडे. सो एंड देन वी हैव सेकंड talk that will cover the story of Raman effect and the role of the Raman effect in the project perspective. And this talk will be delivered by Dr. Ramjani Chaudhary, senior scientist from UGCDAE Center for UGCDAE CSR Indore. Also, we have a poster and the Rangoli competition that will be started 1 p.m. today. In the Department of Physics, and the judges for poster and Rangoli competition is Dr. Anand Murthy sir. He is senior professor at Umi Vama National Institute, Rajaramana Center for Advanced Technology, and Dr. H.S. Hooda, who is honorary professor in the GN University Science and Technology, Hisar. So, this is the outline for today's program, and I welcome all the guests who have given the consent for today's program. Thank you. Now I request our HOD, Dr. Nagesh Ragamkar sir, to deliver a concise address concerning the college, department and science day as a whole. Dhanyavaad. Sammaniya Manch. मेरे साथी प्राध्यापक और उपस्थित छात्रों, मैं क्षमा चाहूंगा, सबसे पहले तो क्योंकि मेरे को कॉलेज के बारे में बताना है, तो सबसे पहले क्योंकि नेक के रिजल्ट के बाद पहली बार हम सार्वजनिक मंच पर मिल रहे हैं, तो इस मंच का उपयोग गुस्ताखी हालांकि आज के कार्यक्रम के साथ, और फिर भी सभी उपस्थित साथियों को नेक में जो कॉलेज के लिए काम करा उसके लिए एज आईक्यूएससी कोऑर्डिनेटर, पूर्व आईक्यूएससी कोऑर्डिनेटर की हैसियत से मैं आप सबको हृदय से धन्यवाद देता हूं. हमारा कॉलेज 132 वर्ष पुराना है और फिजिक्स एक शताब्दी पुराना है, और लगातार ये प्रगति की ओर चल रहा है, और अभी गत माह ही हमारे को नेक ने A++3.64 ग्रेड के साथ नवाजा है. ये ग्रेड अभी मैंने जब देखा तो नए असेसमेंट कैडर के साथ पूरे भारतवर्ष में पहला ऑटोनॉमस कॉलेज है हमारा, जब नए असेसमेंट के साथ में हम इसको ग्रेड करते हैं. हमारे कॉलेज का फिजिक्स डिपार्टमेंट ने एक पेटेंट भी प्राप्त करा है जो नेत्राम सर मिला है, इसलिए मैं आप सबको फिर से कहूंगा कि नेत्राम सर का जोरदार स्वागत करें.
हमारे कॉलेज के विजन मिशन में ही साइंटिफिक टेम्परामेंट शामिल है, तो हमारा पूरा टाइम इसी उद्देश्य को लेकर होता है कि बच्चों में साइंटिफिक टेम्परामेंट को हम डेवलप करें, बच्चों में साइंटिफिक लिटरेसी को डेवलप करें। अभी कुछ बच्चे मेरे से मिले, इस बात के साथ मैं अपने बात को शुरू करूंगा। उन्होंने कहा कि सर रिसर्च से क्या हो, कई बार बच्चा जब रिसर्च करता रहता है तो उसके दिमाग में आ जाता है, साइंस देता है। विजुअल कुछ पत्रकार आए थे, उन्होंने उन बच्चों से पूछा कि क्या मिलेगा, क्या होगा। तब मैंने उनसे कहा था कि गीता का कर्म किए जा बल्कि चिंता मत करे इंसान, कई लोगों ने पढ़ा है और ये रिसर्च करने वालों के लिए बिल्कुल आत्मसात करने वाला संदेश है। कर्म किए जा बल्कि चिंता मत करना, कुछ तो कुछ अच्छा मिलेगा। मैंने उनको कहा कि यदि थॉमसन ने सोचता पहले कि यदि मैं इलेक्ट्रॉन की खोज कर लूंगा तो क्या क्या हो सकता है, अगर यही वो सोचता रहता ना तो इलेक्ट्रॉन की खोज कर सकता और न आज हम आधुनिक जीवन को जी सकते। इसलिए मेरा सभी रिसर्च वाले सभी साइंटिफिक लोगों से अनुरोध है कि जब वो साइंस पढ़े तो गीता के श्लोक को कर्म किए जा फल की चिंता मत करे इंसान को लेकर के रिसर्च करेंगे तो निश्चित रूप से उनको अच्छे फल प्राप्त होंगे। धन्यवाद। Now it's high time for the introduction of our respective guest. Now I would like to request Dr. Shubhangi Soni ma'am to give introduction of Dr. Ram Janak Chaudhary sir. Thanks, Nili ma'am. Good afternoon, respected dignitaries, all the guys, and dear professor and students. I'm Dr. Shubhangi Soni from Physics Department, and it's my honor to introduce Dr. Ram Janak Chaudhary, who is Scientist G from UGC DAE Consortium for Scientific Research, Indore. Dr. Chaudhary is in charge of pulse laser deposition techniques by vibration sample magnetometer at UGC DAE CSR, Indore. He is also in charge in photoelectron spectroscopy beamline at Indus One Synchrotron Source at RRCAT, Indore. Dr. Chaudhary obtained his PhD from University of Pune, India in joint collaboration with University of Maryland, USA and Inter-University Accelerator Center, Delhi, India in March 2005. Dr. Chaudhary was a faculty research assistant at the Center for Superconductivity Research, University of Maryland, USA during 2002-03. Later, he joined as Embark Fellow at Physics Department, Trinity College, Dublin, Ireland during 2005-06. He is a recipient of MRSI Medal Award 2022, DAE Young Scientist Award in 2013, and DAE Group Achievement Award in 2017. Dr. Chaudhary has published more than 300 research papers in Journal of International Reputation with high index, H index of 37 and citation of more than 6,000. His area of research interests are probing electronic polarization, correlation effect on electrical, magnetic and magnetotransport properties of transition metal oxide, thin films and heterostructures. So now I request Dr. Chaudhary to benefit our students with his beneficial talk. Dr. Chaudhary. Thank you so much, ma'am. Now I would like to request Dr. Nidhi Parman, ma'am, to give introduction of Dr. D.S. Ottas. Good afternoon, dignitaries, undergraduates and postgraduates. On behalf of the Physics Department, it is my pleasure to introduce our eminent professor, Dr. D.S. Hooda. Professor D.S. Hooda did his PhD from KU Kurukshetra. His field of specialization is information theory and its application. His research interests are information measures, source coding, entropy, optimization principle, and their applications in statics, fuzzy sets, and fuzzy information. Professor Hooda has guided 13 PhD scholars, has supervised a PDF
PDF for 3 years. He has published 140 papers in various journals of national and international level, and for 4 chapters in books. He has also authored 32 popular articles, 4 chapters in science and technology books, 11 books in mathematics and statistics, and 1 book on our impact, life and contribution. He is editorial board member of American Journal of Applied Mathematics, Journal of Physics, Physical Sciences Research, and International Journal of Physics and Applied Science for many years. Professor Hooda is a senior vice president, Indian Society of Information Theory and Application, for many years. Professor Hooda is an eminent mathematician and an able administrator at PAR. Experience. He has worked as a member of expert committees of UGC for evaluation of proposals, special assistant programs. Professor Hooda has also served an honorary professor in mathematics at GJ University of Science and Technology, Hisar, about 7 years, and research advisor to ABB Hindi University, Bhopal, MP. Thank you. Thank you so much, ma'am. Now I would like to request Dr. Uma Phule, ma'am, to give introduction of Dr. Anand Murthy, sir. Thank you, Lily ma'am. Respected all, it gives me immense pleasure to introduce Dr. Anand Murthy, sir, professor at Homi Bhabha National Institute, scientist at Raja Raman Center for Advanced Technology, Indore. He is currently heading Advanced Plasma Acceleration Section and Laser Electron Accelerator Laboratory, RRK, Indore. His research areas are ultra-short laser plasma interaction, laser plasma accelerators, laser wake field electron acceleration, fast electron generation and transport, proton iron ion acceleration, ultra-short intense X-ray generation. Dr. Murthy is also leading experiments, investigations on ultra-short, ultra-intense laser plasma interaction with aim towards development of advanced particle accelerators, eventually to develop a potential technique which is a compact and low loss accelerator. He has published several research papers in the field of plasma, laser and accelerator physics. We welcome you, sir. Thank you so much, ma'am. I would like to invite Dr. P.K. Sharma, sir, the chairperson of the event, to say few words and provide blessings to all the students and participants. Namaste, sabhi ko. सम्माननीय मंच पर उपस्थित सभी विद्वजन, सभागार में उपस्थित सभी प्राध्यापक साथी, कर्मचारी साथी और इस देश के होनहार ऊर्जावान विद्यार्थी साथी, आज हम लोग अपनी शैक्षणिक व्यवस्था के बावजूद काफी सही समय पर विज्ञान दिवस मनाने के लिए एकत्रित हुए। आज का दिन हमें 28 फरवरी को मनाना था और 28 फरवरी को क्यों मनाया जाता है सभी जानते हैं कि हमारे भारतीय वैज्ञानिक डॉक्टर सीवी रमन ने रमन प्रभाव की खोज की थी और बचपन में उन्होंने कुछ चीजें
देखे जी उनमें से समुद्र का पानी नीला क्यों होता है, यह उनके बाल मन पर प्रश्न सदैव बना रहा, जिज्ञासा बनी रही और वही आगे चलकर उनके इस विज्ञान के क्षेत्र में महान योगदान को देने में सफल हो पाया। इसलिए यदि हमें कुछ चीज उद्वेलित करती है, कुछ विचलित करती है, कोई हमें सोचने को मजबूर करती है, कुछ हमें पढ़ने को मजबूर करती है, कुछ हमें ढूंढने को मजबूर करती है कि हम लिटरेचर ढूंढें कि ये ऐसा है क्यों, तो आप मान लीजिए कि आपके अंदर भी एक वैज्ञानिक छुपा हुआ है, वो आने वाले समय में देश और विश्व को नई दिशा देगा। 1928 में उन्होंने ये खोज की, 1930 में उन्हें इजिप्ट के सर्वोच्च पुरस्कार जिसे नोबेल पुरस्कार कहा जाता है उससे नवाजा गया, और उसके लगभग 57 साल बाद 1987 में हमारे देश की सरकार ने इसे विज्ञान दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया। तो एक बाल मन जो किसी चीज को देखकर कल्पना करता है, उसके लिए प्रयास करता है, ऐसे ही हमारे एपीजे कलाम साहब थे, वो भी हमारे भारत के उत्कृष्ट वैज्ञानिक। उन्होंने भी बाल्यावस्था में कुछ ऐसा ही सोचा था, समुद्र के किनारे या समुद्र में बाल्यावस्था में दिगंबर अवस्था में स्नान करते हुए वो देखते थे कि आसमान में हवाई जहाज उड़ रहा है, तो वो हवाई जहाज के साथ साथ उसकी दिशा में भागते थे। तो किसी ने कहा कि तू इसके पीछे क्यों भागता है, बोले मैं भी इसे उड़ाना चाहता हूं, मैं इसे उड़ाऊंगा। और वो बाल्यावस्था की बात उन्हें बहुत ऊंचाई तक ले गई और उन्होंने इस भारत राष्ट्र के सर्वोच्च पद राष्ट्रपति पद को भी सुशोभित किया। तो ऐसे ये उदाहरण या ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि मेरे पास बहुत सारे होनहार विद्यार्थी बैठे हैं जिनके मन में भी यदि ऐसा कुछ जिज्ञासा आती है, कुछ नया दिखता है और उसके पीछे कारण जानने की लालसा होती है, तो वह अपना प्रयास उसको हासिल करने तक छोड़े नहीं, करते रहें, है ना। स्वामी विवेकानंद जी कह रहे चलते रहें जब तक कि आपको अपना लक्ष्य हासिल ना हो जाए, चरेवती। तो ये विद्यार्थी साथियों से मेरा अनुरोध है, समझाइश है कि अपने मन में जो प्रश्न उनके उठ रहे हैं उनको दबने न दें, उनको पाने के लिए प्रयास करें, अपने शिक्षकों से मिलें। हो सकता है कि हम लोग भी आपके बात को, आपकी जिज्ञासा को शांत न कर पाए, पर अच्छा शिक्षक होगा वो आपके जिज्ञासा के लिए वह भी कोशिश करेगा, आपको मदद करेगा आपके जिज्ञासा को शांत करने के। तो आप लोग विज्ञान के विद्यार्थी हैं तो आप सबसे अलग हटकर तो हैं ही, और आपकी सोच भी सबसे अलग हटकर होना ही चाहिए। हमारे सभी सम्माननीय साथियों का परिचय यहाँ हमारे विभिन्न साथियों ने दिया, पर हमारे आनंद मूर्ति साहब कभी आप जैसे ही इन कुर्सियों पर बैठा करते थे, मतलब वे इस महाविद्यालय के पूर्व छात्र रहे हैं, यह उनका एक परिचय का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है। और आज आप देख रहे हैं कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के उत्कृष्ट संस्थान आर कैट में वे अपनी सेवाएं दे रहे हैं, अपने ज्ञान को, अपने नॉलेज को वहां लगा रहे हैं और देश की सेवा कर रहे हैं। इस आर कैट का जितने भी देश में वैज्ञानिक गतिविधियां चल रही है उन सब में योगदान रहता है, उनकी पार्टिसिपेशन उसके अंदर रहती है। तो
तो इतने जो उत्कृष्ट संस्थान हमारे पास हैं उसमें हमें जरूर विजिट करना चाहिए। और इस संस्थान की विशेषता है कि हर साल इसी विज्ञान दिवस के पहले वाले रविवार को यह छात्रों के लिए पूरा खुला रहता है। उसकी शर्त है कि यहां से जिस भी संस्थान में विद्यार्थी पढ़ रहा है उस संस्थान के किसी प्राध्यापक साथी के साथ, किसी शिक्षक, स्कूलों में भी यह सुविधा है, शिक्षक साथी के साथ वे विद्यार्थी रजिस्ट्रेशन कराएं और अपना आइडेंटिटी कार्ड लेकर उस संस्थान को जरूर विजिट करें। हमारे धर्म में धाम होते हैं, है ना, सभी ने सुना होगा, चार धाम है, बद्रीनाथ, केदार, बद्रीनाथ, जगन्नाथपुरी, द्वारकापुरी और रामेश्वरम, चारों दिशाओं में। ऐसे विज्ञान के छात्रों के लिए भी चार धाम है और चारों धाम यही है, आरआरकेट, आईयूसी जो आजकल उसका नाम बदल गया है, सीएसआरआर, है ना, कंसोर्टियम फॉर साइंटिफिक रिसर्च इंदौर के नाम से जाना जाता है, ये एक पार्ट है वो भी। इवन हमारा देवी अहिल्या विश्वविद्यालय का भौतिकी विभाग, वो भी बहुत अच्छा काम इस दिशा में कर रहा है और हम भी भौतिकी विभाग इस 3.64 का स्कोर कर A++ NEC द्वारा एक्रेडिटेड कॉलेज का फिजिक्स डिपार्टमेंट भी भौतिकी के क्षेत्र में बहुत काम कर रहा है। तो आप सभी विज्ञान के साथियों को इन चारों धामों में जरूर जाना चाहिए। जैसे हिंदू धर्म में जो चार धाम है उनकी यात्रा बताई गई है कि जीवन में एक बार जरूर जाना चाहिए, ऐसे ही यहां पर भी आपको जरूर जाना चाहिए। और वहां पर आपके वरिष्ठ साथी उपलब्ध हैं, वे हमेशा हर विद्यार्थी का स्वागत करते हैं और यदि वो विद्यार्थी होल्डर का हो तो उसका विशेष स्वागत है। तो जब आपके पास इतनी बड़ी सुविधा है तो आप लोगों को इन संस्थानों का भरपूर लाभ उठाना चाहिए। आप आईयूसी से हैं, सीएसआर डीएई जिसका नाम हो गया है कंसोर्टियम फॉर साइंटिफिक रिसर्च, पहले ये इंटर यूनिवर्सिटी कंसोर्टियम के नाम से बना जाता है, वहां पर भी इस महाविद्यालय के छात्रों को बहुत ही स्नेह से विजिट कराई जाती है। तो आपको इन वृद्धजनों का भरपूर फायदा उठाना चाहिए। हमारे तीसरे सबसे वरिष्ठ साथी डीएस हुड्डा साहब आपके प्रोफेसर के गुरु हैं, डॉक्टर विवेक रेज आपके गणित के प्राध्यापक हैं, उनके इकाई और स्नेह इतना है कि जब भी विवेक बुलाता है वो चले जाते हैं। जैसे भक्त पुकार करता है भगवान दौड़ा चलाता है, ऐसे ही जब भी छात्र या शिष्य विवेक पुकार करता है गुरु हम सबके बीच आ जाते हैं। तो ऐसे महान हस्तियों के बीच आज आप हैं, ये दोनों जो हस्तियां बैठी हुई हैं, डॉक्टर नागेश लगावकर, इनका योगदान इस A++ में यूं कहा जाए कि बहुत ज्यादा है तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। दूसरे हमारे साथी हैं नेत्राम कौरव, इनका भी विज्ञान के क्षेत्र में, रिसर्च के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान है। जैसा आप जानते हैं कि उन्होंने पेटेंट करवाया है और लगातार
बच्चों के उत्थान के लिए, बच्चों के ज्ञान अर्जन के लिए यह नियमित रूप से कार्यक्रम करवाते रहते हैं। इन कार्यक्रमों में आपको उपस्थित होकर सहभागिता देकर अपने साथियों को भी साथ लाकर सर को सपोर्ट करना, क्योंकि ये अपने लिए नहीं कर रहे हैं, ये कार्यक्रम करें या ना करें इनकी तनख्वाह पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। पर चूंकि उनके अंदर एक भावना है, वो इस भावना के साथ काम कर रहे हैं कि मेरे में से कोई, मेरे विद्यार्थियों में से कोई रमन निकले, कोई खुराना निकले, कोई अब्दुल कलाम निकले, ये भावना के साथ वो आप लोगों के लिए कार्यक्रम करा। तो ये बात आपके बच्चों के बीच जाना चाहिए। आप अपने साथियों से चर्चा करें, यदि ये कार्यक्रम होता है तो ये हाल खचाखच भरा होना चाहिए। ये हमारे लिए नहीं, आपके स्वयं के लिए, नेक का A+ दिलाने के लिए जो इन्होंने कमर कसी डागावर सर ने, वो इनके खुद के लिए नहीं करी, उससे फायदा विद्यार्थियों को होना है। इनको 1 रुपया नहीं मिलेगा तनख्वाह में बढ़ोतरी, 1 रुपया नहीं होगी। और यदि ए में ही चलते रहते या बी भी आ जाती, सी भी आ जाती, तो इनका 1 रुपया कम नहीं होगा। पर आप विद्यार्थियों की मार्कशीट पे लिखा जाएगा नेक एक्रेडिटेड A++, वो आपका फायदा है, इनका फायदा नहीं है। तो जब इतने त्यागी प्राध्यापक आपके साथ बैठे हुए हैं, आपको मार्गदर्शन करने के लिए बैठे हुए हैं, तो इनका भरपूर फायदा होता है। इनके प्रयासों को सपोर्ट करिए और केवल जब मालूम पड़ जाए कि सर कार्यक्रम कर रहे हैं, इतनी बात पर ये जो आपका हॉल है यह छोटा पड़ने लग जाए और प्राचार्य महोदय ये सोचने पर मजबूर हो जाए कि इस महाविद्यालय को इससे बड़े हाल की जरूरत है। बाकी सब कुछ हो गया है इस महाविद्यालय में, पर बड़ा ऑडिटोरियम नहीं बना है। बड़ा ऑडिटोरियम कब बनेगा? जब आप इस देश के युवा, इस महाविद्यालय के होनहार विद्यार्थी बड़ी संख्या में एकत्र होकर किसी कार्यक्रम में खड़े होकर सुने, 5-7-10 प्रोग्राम आपको कष्ट उठाना पड़ेगा। यह आपका सेक्रीफाइस होगा, आपका बलिदान होगा, किसके लिए? एक नए भवन के निर्माण। तो अब हम सबको A++ ला लिया है, ला चुके हैं, पा लिया है, मेहनत की है, अब हमें यहां रुकना नहीं है। हमें हमारी यह विकास यात्रा, चाहे वह शैक्षणिक हो, चाहे वह इंफ्रास्ट्रक्चर के रूप में हो, चाहे वह एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के रूप में हो, वह चाहे किसी भी रूप में हो, सतत जारी रखनी। हमारे NEP 2020 राष्ट्रीय शिक्षा कार्यक्रम, जो आपका नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, नीति, जिसमें एक महत्वपूर्ण बात है कि उसके अंदर भारतीय वैज्ञानिकों का, भारतीय कॉर्पोरेट्स का, भारतीय इतिहासकारों का, भारतीय वाणिज्यकारों का इस देश के उत्थान में क्या योगदान रहा है वो बता। आप देख रहे होंगे नए सिलेबस में आपको किसी साइंटिस्ट के बारे में पढ़ना पड़ता है। आज से कुछ साल पहले यदि किसी से पूछा जाता था कि 3 भारतीय वैज्ञानिकों के नाम बताइए, तो क्या नाम आते थे आपने सभी बताएगा? चलिए आज की स्थिति में बताइए, 3 भारतीय वैज्ञानिकों के नाम बताइए। वेरी गुड, है ना। ये भारतीय वैज्ञानिक ने पूछा, पहले आप वैज्ञानिकों के नाम पूछते थे तो न्यूटन,
आइंस्टीन, बॉयल, चार्ल्स, ये नाम आते थे। अब ये फर्क पड़ा है कि हम अपने घर के, अपने परिवार के, अपने देश के वैज्ञानिकों को जान रहे हैं, उनका क्या योगदान है विश्व विज्ञान में, विश्व इतिहास में, विश्व राजनीति में। ये बहुत गौरव की बात है और गौरव से ही पढ़ा जाना चाहिए, गौरव से इसका उत्थान सब विकास होना चाहिए। और यह सब एक संस्था है विज्ञान भारती, उसकी वेबसाइट पर जाकर आप इसको देख सकते हैं। तो विज्ञान भारती की वेबसाइट जरूर देखें, उसमें बताया गया है भारतीयों का क्या योगदान। हम लोगों का जो योगदान रहा है, हम लोगों का मतलब हमारे पूर्वजों का, हमारे वैज्ञानिकों का, जो हम मुनियों के नाम से जाने जाते हैं, उन मुनियों का साइंटिफिक अप्रोच इतना जबरदस्त था कि मुझे तो लगता है, हो सकता है मैं सही हूं, मुझे तो लगता है कि इसी साहित्य को पढ़कर इतनी खोजें हुई है विदेशी वैज्ञानिकों ने अपने नाम से पेटेंट कराए, वो सब हमारे साहित्य को पढ़कर। तो आप सोचिए, विचारिए, आप उन्नत भारत के भाग्य विधाता हैं, आप में सब में बहुत क्षमता है, आप बहुत इस देश को आगे ले जा सकते हैं। और हमारे राष्ट्र के प्रधानमंत्री का विकसित भारत का सपना पूरा करने में आप महत्वपूर्ण योगदान दे सकते हैं। आज ही से आप लोग इस बारे में सोचिए कि विकसित भारत में मैं अपना क्या योगदान दे सकता हूं। जय हिंद, जय भारत। Moving towards Momento, with this Momento, we express our heartfelt appreciation for your exceptional contribution and impact you had on our college. For this, I would like to invite Professor Vinod Rathod sir to present it to Dr. D.S. Hooda sir. I request Professor Sheetal Malika ma'am to present it to Dr. Anand Murthy sir. तो कॉलर माइक सर, माइक है तो बेहतर।
आप सभी को मेरा सादर नमस्कार। शुरू करें? ठीक है, चलिए। तो मैं रामजन चौधरी यूजीसी जेईई कंसोर्टियम फॉर साइंटिफिक रिसर्च से हूँ। और इससे पहले कि मैं अपने व्याख्यान के डिटेल्स में जाऊं, कुछ अपने इंस्टीट्यूट के बारे में, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि ये शायद आपके मतलब की बात है। ये मतलब की बात इसलिए है कि जब आप मास्टर्स करके अगर रिसर्च में जाना चाहेंगे और मटेरियल साइंस में रिसर्च करना चाहेंगे, तो उससे संबंधित जो एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए जो इक्विपमेंट्स चाहिए, जो कैरेक्टराइजेशन टेक्निक्स चाहिए, वो सब आपको उनमें से अधिकांशतः हमारे संस्थान में मिल जाएगा। हमारा संस्थान इस भारतवर्ष में आप देख सकते हैं, चार जगह पर इसके केंद्र है, इंदौर, कोलकाता, मुंबई और कलकत्ता। इन सारे जगहों पे आप ये भी देख सकते हैं कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी का मेगा साइंस फैसिलिटी है। तो उन मेगा साइंस फैसिलिटीज को यूज करने के लिए अलग अलग संस्थानों के, अलग अलग यूनिवर्सिटीज के, अलग अलग रिसर्च इंस्टीट्यूट के छात्रों को, फैकल्टी को अगर यूज करना हो तो वो या तो डायरेक्ट उनसे संपर्क कर सकते हैं या हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो हमारा काम मुख्य रूप से किसी भी रिसर्चर्स को जो मटेरियल साइंस में हो या जो रिलेटेड फील्ड्स में काम करते हो, उनको एक्सपेरिमेंटल फैसिलिटीज प्रोवाइड करना है, उनको ट्रेन करना है, उनको एजुकेट करना है, उनको उनके एक्सपेरिमेंट्स में हेल्प करना है। और इस तरह के किसी भी फैसिलिटी को यूज करने के लिए कहीं भी कोई शुल्क की आवश्यकता नहीं है, यह निःशुल्क है, कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट। इनफैक्ट वी सपोर्ट द ट्रैवल, वी प्रोवाइड द बोर्डिंग, फ्री अकोमोडेशन। What you have to worry is all about your research problem. And when you are done with your research, जब आपका research complete हो जाए, तो जो आप research publish करेंगे, उसमें आवश्यक नहीं है कि हम उसके co-author हों, हमें authorship चाहिए। ये पूरा का पूरा आपका data है, आपका paper है, आपका manuscript है। हम picture में तभी आते हैं जब आपके पेपर के राइटअप में, एनालिसिस में, आपको सपोर्ट में, जब हम उस तरह से इन्वॉल्व होते हैं। अन्यथा हम ये अपेक्षा रखते हैं कि आप हमें एक्नॉलेज करें उस पब्लिकेशन। दैट्स इट, दैट इज द ओनली पर्पस। ओके, सो प्लीज रिमेंबर, दिस इंस्टीट्यूट इज कंप्लीटली ओपन 24 आवर्स अराउंड द क्लॉक, 7 डेज अ वीक, एवरी डे इन द ईयर। सो यू कैन विजिट आवर वेब पेज व्हिच इज csr.res.in। और आप देख सकते हैं कि कई तरह के फैसिलिटीज हैं, जैसे अगर आप मटेरियल्स में काम कर रहे हैं तो आपको मटेरियल्स बनाना होगा, मटेरियल्स बनाने के लिए आपको फर्नेस की जरूरत होगी। अगर थिनफिल में काम करते हैं तो डिपोजिशन टेक्निक्स की जरूरत होगी। जब आप मटेरियल्स बना लेते हैं तो आपको ये जानने की जरूरत होगी कि जो आप सैंपल बनाना चाहते हैं वो बना है या नहीं, उसके जो स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी है, ऑप्टिकल प्रॉपर्टी है, इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है, ट्रांसपोर्ट प्रॉपर्टी है, थर्मल प्रॉपर्टीज है, यू थिंक ऑफ द प्रॉपर्टी दैट इज रिक्वायर्ड फॉर योर मटेरियल, दोज कैरेक्टराइजेशन टेक्निक्स कैन बी यूज्ड एट दीज कंसोर्टियम्स। ओके, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो इस इंस्टीट्यूट का एक और मैंडेट है, वो है आरआरकैट का सिंक्रोट्रॉन सोर्स है, उसको यूज करना। सिंक्रोट्रॉन सोर्स क्या है? देखिए, अगर आप किसी मटेरियल की बात करें तो वो मटेरियल जो है एटम्स से बने हैं, ठीक है? उन एटम्स को अगर आप और गौर से देखें तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं, प्रोटॉन्स हैं, न्यूट्रॉन्स हैं। प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स न्यूक्लियस में हैं और इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, न्यूक्लियस के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं।
थोड़ी देर के लिए आप ये मान लें कि इलेक्ट्रॉन को आपने रोक लिया, स्थिर, तो एक स्थिर चार्ज क्या करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करता है ना, वो रेडियल होता। अगर आप उसी चार्ज को मूव कर दें कॉन्स्टेंट स्पीड से, तो वो क्या होगा, मूविंग चार्ज विल क्रिएट ए करंट, और जहां कहीं भी करंट है तो बायो सावर्ट लॉ आपको बोलता है दैट इफ यू हैव ए करंट कैरिंग लूप इट विल क्रिएट ए मैग्नेटिक फील्ड। छोटी सी बात है ना, यानी कि चार्ज जब स्थिर है तो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट कर रहा है, जब वही मूव कर रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर रहा है, और जब उसी चार्ज को हम एक्सेलरेट कर रहे हैं सो एक्सेलरेटिंग चार्जेस क्रिएट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स, और जब वही एक्सेलरेशन रिलेटिविस्टिकली हाई स्पीड से इलेक्ट्रॉन्स को मूव कराए या चार्ज पार्टिकल्स को मूव कराए, it will generate electromagnetic radiation, but the character of those electromagnetic radiation will be, it will be highly focused, it will give you a wide range of wavelength, है ना? जब मैं बोलता हूँ wide range of wavelength, electromagnetic radiation, तो ये electromagnetic radiation जो है ना, एक बहुत बड़ा spectrum है। इसमें आपके gamma rays आ जाएंगे, x-rays आ जाएंगे, infrared आ जाएंगे, UV आ जाएंगे, ultraviolet, you all these including visible rays, all these are electromagnetic radiations, right? तो ये जो synchrotron source है, यहाँ पर दो synchrotron sources हैं, Indus 1 और Indus 2, और इनका एक particular energy range है जो कि हम लोग utilize कर सकते हैं, और इन lights को, इन electromagnetic radiation को use करके हम कई तरह के experiments कर सकते हैं, ठीक है? जैसे कि उनका स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी पता लगा सकते हैं, एलिमेंट जो आपके मटेरियल में प्रेजेंट है उनका चार्ज स्टेट क्या है उसका पता लगा सकते हैं, आपके मटेरियल में जो अलग अलग एलिमेंट्स के बीच हाइब्रिडाइजेशन हो रहा है उन हाइब्रिडाइजेशन के कैरेक्टर्स के बारे में पता लगा सकते हैं। तो इससे रिलेटेड कई तरह के एक्सपेरिमेंटल स्टेशन है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। और ये आरआर कैप का सिंक्रोट्रॉन कैंपस है, और आप देख सकते हैं इन दो इमेजेस में इंडस 1 और इंडस 2 सिंक्रोट्रॉन सोर्स हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। और डिफरेंट बीम लाइट्स जो है और जो एनर्जी रेंज अवेलेबल है वो यहाँ पर लिस्टेड है, ठीक है? और आप इन सब के डिटेल्स के लिए आरआरकैट के वेब पेज पे जा सकते हैं, rrcat.gov.in, और आप देख सकते हैं कि क्या क्या एनर्जी रेंज अवेलेबल है, किस तरह के एक्सपेरिमेंट्स किए जा सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। ओके, नाउ कमिंग टू साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो साइंस क्या है, हम चीजों को, अपने तरफ होने वाली घटनाओं को देखते हैं, समझने का प्रयास करते हैं, और उसको समझने के बाद हम अपनी एक धारणा बनाते हैं, और उस धारणा को आप न्याय संगत या तर्क संगत सिद्ध करने के लिए कुछ और एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, और उन एक्सपेरिमेंट्स के द्वारा जब आप अपने धारणाओं की पुष्टि करते हैं तो आप एक सिद्धांत बनाते हैं, और वही सिद्धांत जो एक ग्रेजुअल प्रोसेस से, जो एक प्रॉपर प्लान्ड एक्सपेरिमेंट्स के तहत जो आपने एक सिद्धांत, एक थ्योरी बनाया है, वही साइंस बन जाता है, और उसी साइंस का प्रयोग करके हम टेक्नोलॉजी बनाते हैं। और टेक्नोलॉजी क्यों जरूरत है, वो इसलिए जरूरत है क्योंकि वो हमारे जीवन में सुगमता लाता है। हम चीजों को फास्टर करना चाहते हैं, हम चीजों को कंट्रोल करना चाहते हैं, ये एक मानव प्रवृत्ति है जहां पर हम दूसरे जीवों से भिन्न हैं, ठीक है? हम चीजों को समझते हुए उनको कंट्रोल करने का प्रयास करते हैं, चाहे उसका यूज हम जीवन को और सदुपयोग लाने में करें या जीवन को समाप्त करने में भी करें, दोनों ही आयाम है इस साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, वो हमको सोचना होगा कि हम किस तरह से चीजों को समझते हैं। अब बस इमेजिन कर लो कि आज से 6000, 10000, 20000 साल पहले जब कोई टेक्नोलॉजी नहीं था, जब इंसान सिर्फ जानवरों को मार करके या हंटिंग करके अपना जीवन यापन कर रहा था, अचानक से उसने दो पत्थरों को आपस में टकराया होगा, उससे आग निकली होगी, शुरू शुरू में उस आग को देख करके वो डरा होगा कि ये क्या निकल गया था, बाद में उसी आग का प्रयोग करके उसने सोचा कि ठीक है इससे हम खाना पका सकते, उसने फिर उस आग का प्रयोग करना सीखा, बाद में पहिए का आविष्कार किया होगा, उससे उसका ट्रांसपोर्टेशन आसान हुआ,
और बाद में उन्हीं चीजों को समझते समझते वो इस पॉइंट तक आ गया कि वो ये समझ पाए कि आग कैसे उत्पन्न होती है। पत्थर टकराना तो एक प्रोसेस है, लेकिन माइक्रोस्कोपिक लेवल पे क्या हो रहा है, एटॉमिक लेवल पे क्या हो रहा है जिसके कारण से वो आग निकल रही। और जब उसने इन चीजों को समझा होगा और उस प्रोसेस में उसने एटॉमिक स्ट्रक्चर को समझा होगा, उस एटॉमिक स्ट्रक्चर में इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन को समझा होगा, उस इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन को समझने के उपक्रम में उसने समझा होगा कि एक्सरेज भी निकल सकता है। और जब वो एक्सरेज को निकलते हुए देखा तो जैसा मैं आपको विजिबल रेंज में दिखता हूं कि मैं इस हार मार्क्स का बना हुआ प्राणी हूं, अगर उसी व्यक्ति को आप अगर उस एक्सरे के चश्मे से देखेंगे तो वो सिर्फ हड्डियों का स्ट्रक्चर बना रह जाता है। और उस एक्सरे का यूज करके आप देख सकते हो आप उन हड्डियों के अंदर जो फ्रैक्चर्स है या जो बाकी इश्यूज है उसको आप रिजॉल्व कर सकते हो। तो ये है समझने का प्रयास, ये है प्रश्न पूछने की अभिलाषा, और उस अभिलाषाओं के तहत जो जिज्ञासा उत्पन्न हुई है उसको समाप्त करने के लिए जो यथोचित एक्सपेरिमेंट्स हैं, जो प्रयोग हैं, उस प्रयोग को करते करते हम उस बिंदु तक पहुंचे। कहने को वास्को डी गामा ने भारत की खोज की 1500 साल, क्या भारत उससे पहले नहीं थी? भारत उससे भी पहले थी। आप देख सकते हैं जो हमारे पुराने ऋषि मुनि रहे हैं उन सब का जो कंट्रीब्यूशन रहा है, चाहे आप चरक मुनि की बात कर लें, उन्होंने पूरा का पूरा आयुर्वेद जो है उसको पढ़ लिया, आर्यभट्ट को देख ले, वराह मिहिर को देख ले, ये सब आजकल की बात कर रहा हूं मैं। लेकिन अगर मॉडर्न देश की बात करें तो हमारे सीवी रमन हैं जिनके बारे में हम अभी चर्चा करने वाले हैं, रामानुजम हैं, सत्येंद्रनाथ बोस हैं, भाभा हैं, शांति स्वरूप भटनागर हैं, सो मेनी स्टारवर्ड्स आते हैं। और इन सब के ग्रेजुअल कंट्रीब्यूशन से आज हम विश्व के स्तर पर लोगों से बराबरी के स्तर पर जाकर के बैठ रहे हैं, जहां पर हम उनको समझाते हैं कि फिजिक्स क्या है, रमन इफेक्ट क्या है। देखिए नाम है रमन इफेक्ट, रमन इफेक्ट का मतलब क्या है? कुछ एक चीज तो है जो हो रही होगी और हम जस्ट उसको ढूंढ लेते हैं, जैसे विजिबल लाइट क्यों होता है, क्यों दिखता है, या कोई भी लाइट क्यों जनरेट होता है। अगर हम इस छोटे से प्रश्न का उत्तर देखें तो अपने को समझ में आएगा कि हमारे मटेरियल में जो एक एटॉमिक स्ट्रक्चर है, उस एटॉमिक स्ट्रक्चर में न्यूक्लियस है, उसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन अपनी मर्जी से चक्कर नहीं लगा रहे, दे आर गवर्नड बाय सर्टेन फोर्सेस एंड दोस फोर्सेस आर गिवन बाय कूलम्बिक फोर्स, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, एंड देन यू हैड सर्टेन रूल्स फॉर द इलेक्ट्रॉन्स, एंड व्हाट आर दोस रूल्स, दैट इलेक्ट्रॉन्स फॉलो ए फिक्स्ड एनर्जी ऑर्बिट, right? So you have certain rules for electron fillings in any atoms, right? So when you have electrons following certain rules, that means it is revolving around the nucleus in a fixed energy orbit. तो इसका क्या मतलब हुआ कि क्या इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट को जंप नहीं कर सकता है? इलेक्ट्रॉन कैन जंप इट्स ऑर्बिट प्रोवाइडेड यू गिव एक्सटर्नल एनर्जी टू दोज इलेक्ट्रॉन। और जब ये इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में जाएगा तो वो एक्साइटेड स्टेट जो है शॉर्ट लिव्ड, सो इट विल अगेन कम टू द ग्राउंड स्टेट, एंड व्हेन इट कम्स टू द ग्राउंड स्टेट इन दैट प्रोसेस व्हाट इट विल डू, इट विल रेडिएट एनर्जी। और कितना एनर्जी रेडिएट करेगा? दैट रेडिएटिव एनर्जी विल बी इक्वल टू द एनर्जी डिफरेंस बिटवीन द एक्साइटेड स्टेट एंड टू द एनर्जी स्टेट वेयर इट इज फॉलिंग। ओके, ये जो रेडिएशन That we call as spontaneous emission. जब हमने इस spontaneous emission को के process को समझा, तो हम ये देख सकते हैं, okay, this is the electromagnetic radiation and only very tiny fraction of the visible range is there in this electromagnetic radiation. Next slide, please. Okay. So this is what I'm trying to explain. So in the spontaneous process, you have some light coming out. Okay. जब हम इस स्पॉन्टेनियस एमिशन को समझ लिए तो लोगों ने यह देखा कि जब आपका इलेक्ट्रॉन उस एक्साइटेड स्टेट पे हो उसी समय आप उसी एनर्जी के बराबर एक और इलेक्ट्रॉन डालो, सॉरी फोटॉन डालो, देन व्हाट हैपेंस, देन यू हैव टू इलेक्ट्रॉन्स कमिंग आउट व्हिच आर कोहेरेंट, सो दैट वी कॉल एज द लेजर।
light amplification by stimulated emission of radiation. So you have stimulated that electron ejection simultaneously. Or laser ke application kya kya hai, hum achhe tarah se jante. So this example I am giving you that just by understanding the light present around you, what kind of physics one can make. And what led Raman to think about why the sea looks blue. Okay, next slide please. Again, I will just give you another example of how simple property of refraction. What is refraction? That light passes from one medium to another medium. अब मैं जब बोलता हूँ एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, इसका मतलब सिंपल सा मतलब है, यू चेंज द मटेरियल, आइदर एयर टू लिक्विड और फ्रॉम वन मटेरियल टू अनदर मटेरियल. सो ओवरऑल द टेक अवे मैसेज इज आप मटेरियल की डेंसिटी को बदल दो. और जब आप डेंसिटी बदलते हो तो आप ये नोट करोगे दैट लाइट बेंड्स फ्रॉम इट्स पाथ. दिस वी कॉल एज रिफ्रैक्शन. वो इसलिए क्योंकि डेंसिटी अलग है, डेंसिटी अलग होने के कारण उनका स्पीड अलग हो जाता है. सो व्हेन दे कम आउट दे आर डेविएटेड. इस रिफ्रैक्शन प्रोसेस को समझते समझते जब ये देखा गया दैट व्हेन योर एंगल ऑफ इंसिडेंस इज बियॉन्ड ए क्रिटिकल एंगल, तो उस केस में लाइट निकलता नहीं है, उसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाता है. और इस टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन को यूज करके हम ऑप्टिकल फाइबर बना लेते हैं. इस ऑप्टिकल फाइबर को आप आसानी से अपने घर के अंदर रियलाइज कर सकते हैं. यू टेक ए बॉटल ऑफ वाटर, उसके अंदर एक पंचर कर दीजिए, और जब आपकी बॉटल में पानी नहीं है तो वो लेजर लाइट जो है स्ट्रेट चला जाएगा. और जब आप पानी भर लेंगे और ठीक पॉइंटर आप उस पॉइंट पर डालें जहां पर जहां से पानी फ्लो हो रहा है, देन यू विल सी दैट लेजर इज नॉट कमिंग आउट इन द स्ट्रेट पाथ, रादर इट इज फॉलोइंग द पाथ ऑफ द वाटर ड्रॉप्स. So that means you are bending the light as the direction of the water drops. ठीक है, simple से इस सिद्धांत पे आपका optical fibers काम करता है, जिसके ऊपर पूरा internet दुनिया टिकी है. ठीक है, तो ये छोटी-छोटी चीजें. Next slide. अब मैं अगर सिर्फ एक atom को देखूं, तो जैसा मैंने कहा कि एक atom में जो energy states होते हैं, वो discrete होते हैं, fixed energy state होता है. तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर उस एक एटम से कोई एमिशन आ रहा होगा तो कैसा एमिशन आएगा, इट विल बी ए पर्टिकुलर फिक्स्ड एनर्जी लाइन. बट जब आप मॉलिक्यूल को लेते हैं, सॉलिड मटेरियल्स को लेते हैं, लिक्विड को लेते हैं, उस तरह के मटेरियल्स में क्या होता है, यू आर नॉट डीलिंग विद वन एटम, रादर यू हैव अ बॉन्डिंग ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन दोस सॉलिड्स और लिक्विड्स. और वो जो एटम्स होते हैं उनके एटम्स बॉन्डिंग के कारण उनके बीच वाइब्रेशंस होते हैं, उनके रोटेशंस होते हैं. सो बिसाइड्स इलेक्ट्रॉनिक स्टेट्स के अलावा, इलेक्ट्रॉनिक स्टेट्स का मतलब न्यूक्लियस के बाहर फर्स्ट ऑर्बिट, सेकंड ऑर्बिट, थर्ड ऑर्बिट, जिसे हम लोग के एल एम एन शेल बोल देते हैं, ये जो आपके इलेक्ट्रॉनिक स्टेट्स हैं एटम्स, वो मॉलिक्यूल में जाकर के एक हाइब्रिड बैंड बनाते हैं. They are no more now in the KLMN kind of shell. They form some kind of bands in the outermost context. उसके बाद में, besides those electronic states, आपके material के अंदर कई सारे vibrational और rotational energy states भी generate होते हैं. क्यों? क्योंकि आपके atoms static नहीं, वो vibrate कर रहे हैं, rotational mode में. ठीक है, next slide. तो उसके कारण से कई सारे इंटरमीडिएट एनर्जी स्टेट्स होते हैं. अब इन्हीं चीजों को समझते हुए रमन ने एक हाइपोथेसिस दिया जिसे हम रमन इफेक्ट. अगर हम रमन जी की बात करें तो रमन साहब का जो ओरिजिनल नाम था वो है वेंकट रमन. इनके पिताजी का नाम चंद्रशेखर, तो इसलिए इनका जो नाम था चंद्रशेखर वेंकट रमन. नाम को स्प्लिट किया गया चंद्रशेखर वेंकट एंड रमन, और इसी को शॉर्ट फॉर्म में सीवी रमन के नाम से बोला गया. नाउ ही ग्रेजुएटेड फ्रॉम प्रेसिडेंसी कॉलेज इन मद्रास एट द एज ऑफ 16 एंड ही पब्लिश्ड हिज वेरी फर्स्ट रिसर्च पेपर एट द एज ऑफ 19 इन फिलोसॉफिकल मैगजीन. दिस वाज द वेरी फर्स्ट पेपर कमिंग फ्रॉम द प्रेसिडेंसी कॉलेज. ऑन हिज फर्स्ट जर्नी टू इंग्लैंड, what he observed, and he had always used to carry some nicol prism. ठीक है,
निकोल प्रिज्म क्या होता है? एक तरह का प्रिज्म होता है जो कि कैल्साइट मटेरियल से बनता है। कैल्साइट मटेरियल क्या करता है, जब उसके ऊपर कोई लाइट जाती है तो उसको दो पार्ट में ब्रेक करता है, ऑर्डिनरी एंड एक्स्ट्राऑर्डिनरी। सो इट यूजेस दैट पोलराइज्ड लाइट, पोलराइज कैरेक्टर ऑफ दोस लाइट्स, ठीक है। एंड देन ही स्टार्टेड लुकिंग इनटू द थिंग्स अराउंड हिम, ओके, कि समंदर क्यों नीला दिखता है। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण रूप से उस समय डिस्कशन में आ गया, जबकि उससे बहुत पहले रेलाई थे। रेलाई हैड गिवन सम पोस्टुलेट, लॉर्ड रेलाई, कि समंदर नीला इसलिए दिखता है क्योंकि आकाश नीला दिखता है, और आकाश का जो नीला रंग है वो समंदर रिफ्लेक्ट करता है, जिसके कारण समंदर नीला दिखता है। दैट वाज द एक्सप्लेनेशन व्हिच वाज जनरली एक्सेप्टेड बाय द पीपल अंटिल 1920 आल्सो। बट वेन रमन वाज कैरिंग दिस निकोल प्रिज्म इन हिज पॉकेट, तो उस समय उन्होंने देखा उस निकोल प्रिज्म को जब वो समुद्री मार्ग से इंग्लैंड की ओर जा रहे थे, कि लाइट जो है पानी में भी उसी तरह से विचरण कर रही है जैसे कि हवा में करती है। अब पानी के अंदर हवा के मॉलिक्यूल तो है नहीं जो उस लाइट को स्कैटर करेंगे। जब मैं बोलता हूं स्कैटर, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जब आपके वातावरण में कई सारे डस्ट पार्टिकल्स हैं, एयर मॉलिक्यूल्स, उन एयर मॉलिक्यूल्स से होते हुए जब ये लाइट के वेव्स जाते हैं, लाइट क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का क्या मतलब हुआ? इसका एक इलेक्ट्रिक वेक्टर है और मैग्नेटिक वेक्टर है। जब ये आपके एटम्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो इन एटम्स में, जैसा मैंने कहा और आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगाते हैं, इलेक्ट्रॉन्स का चरित्र क्या है कि इसका एक निगेटिव कैरेक्टर, निगेटिव चार्ज है। ये जो निगेटिव चार्ज है आपके इस इलेक्ट्रिक वेक्टर को, वेक्टर के साथ इंटरेक्ट करता है, और ये इलेक्ट्रिक वेक्टर उस चार्ज को क्या करता है, उसी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट कराना शुरू करता है, और जब वो आपका चार्ज ऑसिलेट करने लगता है तो उसका एक्सीलरेशन और डीएक्सीलरेशन। और जैसा कहा कि एक्सीलरेटेड चार्ज जो है फिर से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जनरेट करते हैं, तो उसके कारण से ये जो चार्ज आपका ऑसिलेट कर रहा है, इट जनरेट्स दैट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन ऑफ द सेम वेवलेंथ जो उसके ऊपर इंसिडेंट हुआ। इसी को हम रेलाई स्कैटरिंग बोलते हैं। और इसी कारण से अगर मैं इस कमरे में सारे लाइट ऑफ कर दूं, सिर्फ एक जगह कोई छोटा सा भी लाइट ऑन रहे, तो भी प्रकाश यहां पर आ रहा है, क्योंकि वो सारे के सारे लाइट जो है एटम के मॉलिक्यूल से स्कैटर होते होते इधर उधर बिखर गए, और इसी कारण से जो आपका प्रकाश है, जो आकाश है, वो नीला दिखता है। ये रेलाई ने दिया था सिद्धांत, और फिर उसी सिद्धांत को यूज करते हुए उसने कहा कि ये जो नीला रंग है, इसी नीले रंग को समंदर जो है रिफ्लेक्ट कर देता है, जिसके कारण समंदर भी नीला दिखता है। बट रमन वॉज नॉट convinced with this, क्योंकि उसने देखा लाइट भी जो है वाटर मॉलिक्यूल के अंदर भी वैसा ही जा रहा। So he had certain reservations. Okay, next slide please. So that is how this Rayleigh scattering looks like. Okay, and then what Raman suggested कि जिस तरह से जो एटमॉस्फेयर के मॉलिक्यूल्स हैं वो आपके ब्लू लाइट को स्कैटर करते हैं सबसे ज्यादा, उसी तरह से वाटर के मॉलिक्यूल भी लाइट को स्कैटर करते हैं और ब्लू लाइट को भी सबसे ज्यादा, जिसके कारण से उन्होंने कहा इट्स नॉट द रिफ्लेक्शन ऑफ द ब्लू कलर कमिंग फ्रॉम द स्काई, रैदर इट्स द स्कैटरिंग ऑफ द वाटर मॉलिक्यूल इटसेल्फ रैदर देन द गैसियस मॉलिक्यूल ऑफ द सिस्टम ऑफ द एटमॉस्फेयर। And that was the hypothesis which was given by Raman. And remember, while he was visiting, he was carrying Nicole Prism, he was doing all sorts of experiments. And in that short duration of his, you know, transit visit only, he wrote all these papers and submitted into the most prestigious journal, which was Nature. Okay, next slide, please. Okay. Now, so 1921 mein ye unhone establish kar diya ki सी ब्लू स्काई के कारण नहीं बल्कि अपने स्कैटरिंग प्रॉपर्टी के कारण दिखता है। बट देन सडनली 1922 कॉम्प्टन केम अप विथ एन आइडिया कि
जब किसी मॉलिक्यूल के ऊपर जब आप फोटोन डालते हो, नॉट मॉलिक्यूल, इलेक्ट्रॉन के ऊपर जब आप फोटोन डालते हो, तो वो इलेक्ट्रॉन जो है उस फोटोन को तो स्कैटर करता ही है, लेकिन उस स्कैटर्ड फोटोन का वेवलेंथ इंसिडेंट वेवलेंथ से ज्यादा होता है। क्यों? वो इसलिए होता है क्योंकि फोटोन ने अपनी एनर्जी इलेक्ट्रॉन को दिया, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन मूव हुआ, तो जो बाकी बचा हुआ फोटोन निकल रहा है उस फोटोन की एनर्जी तो ओरिजिनल फोटोन की एनर्जी से कम होगी, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को अगर हम यूज कर लें तो। अगर आपका स्कैटर्ड फोटोन का एनर्जी कम है तो उसका वेवलेंथ ज्यादा होगा, है ना, hc by lambda, ठीक है, एनर्जी इक्वल्स, ओके। सो ये जो है हाइपोथेसिस काउंटर ने लिया, कहने का मतलब कि जब इलेक्ट्रॉन से कोई फोटोन टकराता है तो जो स्कैटर्ड फोटोन है उसका वेवलेंथ मॉडिफाई होगा। और ऐसा ही कुछ रमन का भी मानना था कि जब आप किसी मटेरियल के ऊपर फोटोन डालते हो तो जरूरी नहीं है कि उस मटेरियल से निकलने वाले सारे फोटोन का वेवलेंथ उतना ही रहे। From his range of experiments on some 60-70 different types of liquids, what he suggested कि जब आपके material से interact करने के बाद photons निकलते हैं, तो कम से कम 100 लाख photon में से एक photon ऐसा होगा जिसका wavelength original wavelength से ज्यादा या कम होगा। और कितना ज्यादा होगा, कितना कम होगा, वो डिपेंड करेगा आपके मटेरियल के एटम्स के बॉन्डिंग पर कि किस तरह से उनके बीच बॉन्डिंग होती है। सो दैट वाज द लॉजिक व्हिच ही, और उसको एक्सप्लेन करने के लिए फिर ये आया कि देयर आर वाइब्रेशनल मोड्स, आपके एटम्स के बीच वाइब्रेशंस हैं जो कि वर्चुअल स्टेट्स जनरेट करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन का जो एक्साइटेशन होता है दैट इज मीडिएटेड वाया दिस वर्चुअल स्टेट्स। This was the Raman effect, and that he discovered on 28 February 1928 with his student Krishna. Okay, next slide, please. Okay, तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं, ये ground electronic level है, और उस ground electronic level में भी कई सारे intermediates आप देख सकते हैं। Green color पे जो line है, वो आपके vibrational levels हैं, vibrational energy states हैं, और उनके बीच जो आप पिंक कलर के या व्हाट इज दिस कलर इज ऑरेंज पता नहीं कौन सा कलर है, हमको ऑरेंज ही दिख रहा है, ठीक है, थैंक यू, ओके। ये जो ऑरेंज कलर है ये आपके रोटेशनल एनर्जी स्टेट्स। सो इलेक्ट्रॉन्स अंडरगो सक्सेसिव ट्रांजिशंस अमंग दीस डिफरेंट एनर्जी स्टेट्स, यही जो है रमन इफेक्ट कहलाता है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो इन नटसेल द रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी, और इसी का यूज करते करते, चूंकि ये जो है मटेरियल्स के फंक्शनल प्रॉपर्टीज पर डिपेंड करता है, इन 1923 इनलास्टिक लाइट स्कैटरिंग वाज प्रेडिक्टेड बाय स्मेटल, इन 1928 देयर वर सम अदर ग्रुप्स व्हिच आल्सो ऑब्जर्व्ड सिमिलर फिनोमेना, इन 1928 अगेन सी वी रमन डिस्कवर्ड दिस रमन इफेक्ट, and in 1930 he observed, he got this Nobel Prize, and this was the spectra which he showed for benzene kind of material. Next slide please. Okay, so 10 to the power 7 photons mein ek photon aisa hoga jo inelastic scattering karta hai, aur kai sare jo energy states hote hain, electronic states hote hain, vibrational states hote hain, they are responsible for these. To do tarah ke lines hote hain, stokes aur एंटी स्टोक्स होते हैं, डिपेंडिंग ऑन कि आपका जो इंसिडेंट फोटोन है उसका वेवलेंथ बढ़ा है या कम होगा। नेक्स्ट स्लाइड। सो द इनलास्टिक पार्ट ऑफ द स्कैटरिंग ऑफ लाइट एंड व्हाट इट डज इज द चेंज इन द वेवलेंथ ऑफ दिस मटेरियल। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो आप देख सकते हैं कि जो लेफ्ट साइड में जो पिक्चर है वो था स्पेक्ट्रोमीटर का जो कि रमन ने यूज किया था आईयूसी कंटिन्यूएशन साइंस सेंटर में, और ये जो है दाहिने तरफ वो हमारे इंस्टीट्यूट में रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी है, और हमारे सेंटर के जो अभी सेंटर डायरेक्टर हैं डॉक्टर वसंत साथ है, वो भी आप लोगों की तरह इस हॉल में कभी बैठते रहे होंगे, वो इस बोलकर कॉलेज के ही प्रोडक्ट है। सो यू ऑल आर वेलकम टू विजिट दिस प्लेस एंड रिमेंबर इट्स ऑलवेज ओपन, कैन विजिट एनी डे व्हेनेवर यू लाइक। और ये जो है एक रमन स्पेक्ट्रा है एक मटेरियल का,
SR2CO4 में जस्ट एक एग्जांपल के लिए दिखाया हूं कि उस SR2CO4 का एक पर्टिकुलर क्रिस्टल स्ट्रक्चर होता है। क्रिस्टल स्ट्रक्चर की जब मैं बात करता हूं तो इसका मतलब यह है कि मान लो ये जो मटेरियल है SR2CO4 तो स्ट्रोंसियम कोबाल्ट ऑक्सीजन आपने सबको लेकर के इकट्ठा बैठाया हो और जब वो इकट्ठे बैठे होंगे तो ऐसा नहीं कि वो कहीं भी जाकर के बैठेंगे। डिपेंडिंग ऑन द मिनिमम एनर्जी वेयर दैट स्ट्रक्चर अलाउज दोज इलेक्ट्रॉन्स एंड न्यूक्लियस कलेक्शन टू बी स्टेबल वहीं जाकर के स्ट्रोंसियम कोबाल्ट और ऑक्सीजन जाकर के बैठते हैं। दे फॉलो ए पीरियडिसिटी, दे फॉलो ए पर्टिकुलर क्रिस्टलाइन अरेंजमेंट जिसको कि हम क्रिस्टल बोलते हैं। जब ये एटम्स उस रूल को फॉलो नहीं करते हैं हम उस तरह के मटेरियल को जहां पर एटॉमिक अरेंजमेंट में पीरियडिसिटी नहीं होती है उसको एमॉर्फस बोलते हैं। ठीक है, तो ये क्रिस्टलाइन मटेरियल है SR2CO4 जिसमें कि पता है कि कोबाल्ट के चारों ओर जो है 6-6 ऑक्सीजन बैठे हैं और उन 6 ऑक्सीजन के ऊपर जो है स्ट्रोंसियम एटम बैठे हैं। तो आप देख सकते हैं उन एरोज के द्वारा कि स्ट्रोंसियम जो है एक केस में बेंड हो रहा है, एक केस में स्ट्रेच हो रहा है, दूसरे केस में कोबाल्ट ऑक्सीजन का जो ऑक्टाहेड्रा बना है, ऑक्टाहेड्रा मतलब COO6 जो कि एक कोबाल्ट के चारों ओर 6 ऑक्सीजन, तो दूसरे केस में आप देख सकते हैं तीसरे केस में कि COO6 ऑक्टाहेड्रा जो है वो बेंड हो रहा है और चौथे केस में वो जो ऑक्टाहेड्रा है वो स्ट्रेच हो रहा है। तो ये जो बेंडिंग है, ये जो स्ट्रेचिंग है, इनका अपना एक एनर्जी स्टेट और वो जो एनर्जी स्टेट है उसको हम लोग प्रूव करते हैं रमन स्पेक्ट्रोमीटर। आपका इंसिडेंट फोटोन कुछ भी हो, जो ये जो रमन शिफ्ट है, जो डेल्टा लैम्डा है, जब आपका मटेरियल से जब लाइट स्कैटर होकर के जो निकलता है, जो मॉडिफाइड लाइट है, जिसको हम मॉडिफाइड लाइट बोलते हैं, मॉडिफाइड लाइट मतलब कि इंसिडेंट लाइट से जिसका वेवलेंथ अलग हो, ज्यादा या कम दोनों निकलते हैं। ठीक है, तो ये जो जितना ज्यादा या जितना कम है वो फिक्स रहेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितना इंसिडेंट वेवलेंथ आपने यूज किया। इसका मतलब ये हुआ कि जो रमन स्पेक्ट्रा है वो मटेरियल्स का कैरेक्टरिस्टिक, इंसिडेंट फोटोन का कैरेक्टरिस्टिक नहीं। ठीक है, तो ये जो है हमको सुविधा देता है रमन स्पेक्ट्रोग्राफ। नेक्स्ट स्लाइड। तो एप्लीकेशंस इसके क्या है, कई तरह के एप्लीकेशंस हैं, क्वालिटेटिव एज वेल एज क्वांटिटेटिव। सो इट इज यूज्ड इन फार्मास्यूटिकल्स, जियोलॉजी एंड मिनरोलॉजी, सेमीकंडक्टर्स, मटेरियल्स रिसर्च, लाइफ साइंस एंड अगेन नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सो इट अलाउज यू टू गेट आइडिया ऑफ द केमिकल कंपोजिशन, क्रिस्टलाइन एंड पॉलीमॉर्फिज्म एंड प्रेजेंस ऑफ एनी डिफेक्ट्स, थर्मल एंड मेडिकल एप्लीकेशंस। आजकल जो हम लोग एयरपोर्ट पे जाते हैं और वहाँ जो स्कैनर यूज होता है वहाँ भी यही रमन स्पेक्ट्रोग्राफ का यूज करते हैं टू डिटेक्ट द प्रेजेंस ऑफ एनी एक्सप्लोजिव, बिकॉज़ इट इज वेरी वेल नोन एंड वेरी वेल कैरेक्टराइज्ड दैट डिफरेंट मटेरियल्स हैव डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स। तो ये जो है रमन इफेक्ट की बात है और इसी के साथ मैं अपने व्याख्यान को विराम दूंगा एंड आई विल बी हैप्पी टू टेक एनी ऑफ योर क्वेरी इफ यू। थैंक यू। नहीं तो मैं पूछता हूं अगर आप अनुमति दे दो पूछो मैम, एम आई अलाउड पूछे, मैं आपसे नहीं पूछ रहा हूं, उनसे पूछ रहा हूं। ओके, रमन स्पेक्ट्रा क्यों इंपॉर्टेंट है? Anyone from these lines? Sir, to basically understand the scattering phenomena. Sir, to basically understand the scattering phenomena happening everywhere, like the blue color of the sky or a rainbow, whatever. Scattering समझने के लिए basically. स्कैटरिंग समझने के लिए ठीक है, दैट आई विल एग्री, बट व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट? ओके, द टेक अवे मैसेज इज
It gives you the materials characteristics. What type of bonding is present in the system. No matter what your incident wavelength is, Raman spectra, which is characteristic of the material. So it allows you to detect what kind of material is present in your system. Okay? Thank you. Thank you, sir, for providing with the immense knowledge. Now I would like to invite Marit Kalam, Dr. Huda, to say a few words. Please, sir. Thank you. Dear faculty members, students, it is a happy occasion for me to be here and to speak for 5 to 10 minutes. Actually, I want to congratulate you for getting you see A double plus grade, and for that I want to inform you also that I am one of the expert NIRF, and after annually we give the our own assessment in 4 categories: university, autonomous, EG, and degree courses. And in each zone there are 4 zones: north, south, east and west. And I want to tell you for your information that I always put in best zone number 1 all the courses. You can see the list of 10 maximum, but I don't give 10, 4 or 5, in which I, that was, but today I feel behave. I am very happy that my assessment was fine and fruitful, not like that, that we get close to the end of the time. So keep up this, this is the advice for me, and I will continue to give now at number 1, and my business, those experts' opinion is 20% counted. But I don't know how many experts are there, but every year, it is being coming to me and I am saying. So, Science Day is being celebrated to brief the students, faculty about the importance of science. Friends, science of today is technology of tomorrow. And all this development is because of technology, just seeing you WhatsApp. This is the technology. When you are here and you can talk to USA, this is the system. And when you were students, we were amazed. I was in Germany. You see, 1993, there I was in the home of some friend. There, a person from Afghanistan. Then he was away. He telephoned on this. I was surprised because he left India at that time to have a talk like that. He was driving car and giving the message to Professor Huda will be coming. I am late, entertain in this. So this is the thing after that, how this has come. And science and technology have become the determinants of economic growth and development. To achieve a position among the developed countries of the world, Government of India has taken right step to make a quantum increase in the infrastructure
but it is not sufficient. Only to have the infrastructure is not only sufficient, as the quality of education is a very important factor that should also be taken care of. Quality of education. जब तक नहीं सुधरेगी आप कितना इंफ्रास्ट्रक्चर ले लो कैसा सिलेबस बना लो ये बहुत जरूरी है. मैं अपने विचार से मैंने ये पॉइंट नोट किया, मैंने आई हैव नॉट कॉपीड फ्रॉम एनी प्लेस. दिस इज माय फीलिंग और माय आइडियाज ओपिनियन विच आई वांट टू कन्वे हियर. ए रिसेंट रिपोर्ट इन साइंस स्पीड्स ऑफ एक्सीलेंस इन स्पेस इन न्यूक्लियर साइंस इन इंडिया. However, despite all the excellence, our competitors like China, South Korea, and other countries are progressing faster, leading to overall gap in quality and competitiveness. Thus, the way these are forwarding is difficult to compete, if not impossible. Science and technology are also the greatest allies for the progress of society. After independence, India had pursued vigorously a comprehensive program of employing modern science and technology for national development and social transformation. Development in science and technology has helped the country in the area of food security. You must not deny, I think. To be urban people may not realize food security has been given by the development of science. But science is, does not mean only physics and all this, agriculture science. So there has been significant progress in the field of atomic energy, which is a movement towards achieving a fast breeder reactor, thorium. Is being used as nuclear fuel, and that has boosted nuclear energy in a big way. India has made nuclear power energy agreements with USA and other countries that will boost the energy generation in abundance, and hopefully new nuclear plants will meet the growing need of the country. Government of India in the last few years have taken some initiatives to improve upon the teaching process at various levels in engineering, science and management. Rural and semi-urban, however, rural and semi-urban colleges always face the problem in recruitment of good and capable faculty. This is a problem. On this day, we should discuss or put forward the best thing which is lacking also. This is also good. If you please point out if there is a total also. This is not in rural area, this is nothing. The situation has further aggravated due to availability of good jobs in the industry, resulting in widening of gap between classroom learning and industry expectations. There should be relation between the industry and the classroom teaching, I will tell you. In contact teachers like the industries can give the projects to the industries or like that. And they are both very much involved in development of science, and they recruit the persons from the, they are intakers from the industry. Such a thing should be adopted in India also. If there is a no job, then it will be very difficult to sustain. The opportunities in the information technology sector have made postgraduate education in engineering less attractive and consequently, and there is a poor enrollment in postgraduate research program in science and technology in numbers as well as in the quality also. You must know there was some time, there was a boom in agriculture sciences, but now it is not, this is more, you see, attack, information technology is more attractive than the engineering. This has resulted in scarcity of quality manpower
for research and development in industries and technical institute. This problem has further aggravated due to the fact that many multinational companies have set up R&D centers in India and have recruited many bright Indian professionals from industries and education institutions won't pay the hefty salary. Foreigners are recruiting, but they are not being used in India. This is happening, you must know. Another question regarding science and technical education in India is the role of private sector. You know, most of you know, there are so many institutions which are being opened and are being run with the how you see this is the. There has been a mushrooming growth of self-financed science and engineering institutions in the last 10 years. Most of these private institutions are being opened and run by priority in profit making. Kutka naps profit kamana hai to education se le jaye. Ye cheeze kaun batayega? We are also supposed to find out. Anyway, this is my pointing out that it should be reported at some level, and if I am wrong, then I may also be pointing there has been a Muslim growth of self-financing. Most of these private institutions are being opened and run by priority in profit. Only institutions just like MIT, BITS, DMS, JSS, ITM, all these are better, good. Otherwise, most of them are just Muslims to earn the money. So, innovation, I think it has been talked also by my daughter. So, we need to examine science and education in India, because today about 40% of Indian manpower is youngsters. 40. In the age group of 20-35 years, which is the highest young age profile in the world. इतना प्रोफाइल थ्री किसी दुनिया में नहीं है. However, out of this Indian, 10.5% are employed and get the job and get the education, higher education. Then for higher education, while in USA 72.6 compared to 10.5. Please compete. How we can compete? We have to plan. The difficulty with science is often not with new ideas, but the escaping old ones. Our imagination plays the vital role in science and arts. New ideas are not taken up. जो 2008, 2003 में जो सिलेबस था उसी को बढ़ा रहे हैं. वही नोट कई तो मैंने देखा है पुराने नोट्स कई कई साल वाले उसी को उसी से पढ़ा रहे हैं. क्या तो जब टीचर की हालत होगी सो ए डिग्री ऑफ इंटेलिजेंस इज एसेंशियल फॉर क्रिएटिव पर्सूट्स इन साइंस टू प्रमोट इंटेलिजेंस इन इंडियन साइंस वी नीड टू चेंज पर्सनल एटीट्यूड्स फंडिंग पैटर्न्स creating new organization values and rewarding the risk taker. Essential ingredients of technological development are science and mathematics. Now science, I mentioned mathematics also, because mathematics is science as well as arts also. This is subject. But this is mother of all sciences. Thanks. Previously, good students prepared to join IIT and engineering courses, then science and mathematics courses. Even now, the trend has further changed, and there is a dearth of good students who want to study science at college and university levels. Science पढ़ने में बहुत कम है, और कई बार तो मैं समझता हूँ, I was principal in 85-86 in Hisar. So हमारी पोस्ट है जो साइंस की, वो
वो खाली रह जाती थी आर्ट्स और कॉमर्स, कॉमर्स की फॉर्म, कॉमर्स की. तो उन स्टूडेंट्स जब मेरे पास एडमिशन लेने आते थे तो मैंने कहा था भाई साइंस क्यों नहीं लेते, तो कहते थे साइंस सबसे चला ही बोला चले नहीं, मतलब वी नॉट कॉप विद द साइंस. जब ये टेम्परामेंट हो तो स्टूडेंट्स जब जब वो फर्स्ट डिवीजन होते हैं, अच्छे डिवीजन होते हैं, तुम्हारे फर्स्ट डिवीजन है और ये है. तो साइंस की टीचिंग और उसमें जो एक इंटरेस्ट क्रिएट करना, ये हमारे चैलेंजिंग जॉब है फॉर वी फैकल्टी मेंबर्स एंड वी ऑल नेशन बिल्डर्स आल्सो. सो एज द वर्ल्ड हैज एंटर्ड इन द एरा ऑफ बायोटेक्नोलॉजी and internet technology, so we need to introduce courses in biotechnology, bioinformatics, nanotechnology at 10 plus 2 levels. There are various flaws in teaching methodology of mathematics and science subjects that gives a lack of conceptual clarity because they seldom make efforts to update their knowledge, as I already mentioned. So there is an urgent need to take some concrete steps to improve the quality of education in these subjects. So I will advise the authority of this college also, you should convene at least annually faculty development program for the week and tell them such methods and all this to motivate them. So this will be a great contribution for this. The universities have created the most impact of the world, have excellent both in teaching and in research. To excel in higher education, the institutions must focus not just on teaching, but on research also. At present, we are lagging behind China, USA, and other developed countries in quality and quantity of research measured by the number of the publications. So one of the best way, please don't listen to me. I'm very sensitive to this. Understand? I have taught classes of 150. From that to side, if anybody does like that also, then I will. And I am seeing this thing. So please, for 2 minutes only. One of the best ways to improve our performance in research is to develop research-oriented curricula in science. We have to focus to cultivate habit of independent and critical thinking, because in research is why and how. This thing is to be developed by the why and how research. So just I think we have Dr. Chaudhary also mentioned this thing. This is the inputs, intentives of this circle. So, in the end, teaching science needs motivation, innovation, and commitment rather than doing a routine job. The most crucial point which invites immediate attention is hiring or appointing faculty in schools and colleges and the institutions or are learning. That should be done on the basis of merit rather than recommendations. I am happy I express my thanks to give you this opportunity and to be here. Thank you all. I think anybody want to say, most welcome. When there is no question, there is only one interpretation. Either you have understood everything or you have understood nothing. So whatever this may be, any method. The reduce in the basic subjects strength of the admission. So what will we have to do? Because due to NEP, basic subjects like mathematics, physics, the strength goes down. How can we improve that? Yeah, that's why. Yeah. You see, this is the government should take it. The science opportunities should be created. Job only is in the engineering. The students can goes to the engineering side and you see the commerce, management, not science. So this is not us. Sit down and think on this. I can't give the whole answer. What is the reason?
reason is the job opportunity. Secondly, their background. Background is very important. In schools, science and math is taken usually casually. When I was science teacher, research teacher school also, there was no laboratory. एक छोटे से कमरे में इंस्ट्रूमेंट उसको जगह दिखा देते थे ये बोल तो ऐसे मतलब मैं नहीं कह रहा साझा बच्चे में तो ये अगर एजुकेशन जब तक स्कूल लेवल तक लोग आए हम लोग स्कूल लेवल स्कूल लेवल एजुकेशन इज नॉट इम्प्रूव द थिंग्स पार्ट सो दिस दिस वर्ड्स इज एनीथिंग थैंक यू ऑल ऑफ यू गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी knowledge. Now, before we conclude, let's extend our heartfelt gratitude to all who made this event possible, the organizing committee, the students, performers and teachers. For this, I would like to invite Dr. Bhavna Chaurasia ma'am to deliver a vote of thanks. Namaskar. On behalf of Kolkata Science College, I, Dr. Bhavna Chaurasia, stand before you with a heart full of gratitude and appreciation as we bring this event to a close. It has been an enriching experience and I would like to extend my sincere thanks to our esteemed principal, Dr. Silavar sir, who contributed to the success of this Science Day Indigenous Technology for Viksit Bharat 24th Celebration. First and foremost, our deepest appreciation goes to our esteemed speakers and judges. Your insights, expertise and passion have added immense value to our program, providing us with new perspective and knowledge. Your dedication to sharing your experience and research has certainly elevated the quality of our discussion. A heartfelt thank you to all participants, professors and attendees who took the time to be part of this gathering. Your engagement and contribution have made this gathering a truly collaborative and vibrant exchange of ideas. It is your active involvement that has made this event a success. I would like to express our thanks to the organizing committee and the dedicated volunteers who worked hard behind the screen. Your hard work, attention to detail and commitment to ensuring a smooth and seamless event have not gone unnoticed. And last but not least, I would also thank for financial support of NCSTC Rally of Science and Technology and MP Council of Science and Technology Bhopal. Thank you once again to everyone involved. We look forward to meeting again at future events. Thank you, sir. Now everyone is requested to gather for the high tea and exhibition at Swami Vivekananda Bhavan, Physics Department. थोड़ा गणित से मिलवा के उसमें ले जाती है।